दोस्तों यहाँ पर एक लेडीज पिज़्ज़ा डिलीवर करने के लिए आती है। वहाँ पर एक बंदा पहुँचता है और उस पिज़्ज़े को ले लेता है। पास में खड़े उस फौजी को पिज़्ज़े को दे देता है और वहाँ से जाता है। दोस्तों वो फौजी कोई और नहीं उसका पति होता है। वो जाकर दरवाजे पर खड़ा होता है और लेडीज मस्त पैसे गिनने में व्यस्त रहती है। उसको कुछ पता नहीं होता है कि आखिर आगे क्या होने वाला है। लेकिन जो आगे होने वाला है उसे देखने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप भी अपनी मम्मी से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना यार। माँ के लिए तो इतना कर ही सकते हैं और कमेंट में लव यू मम जरूर लिखना। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि वो अपने पति को देखकर चौंक जाती है और बहुत ज्यादा खुश हो जाती है।